दोनों में से कौन सा पानी पीना पसंद करोगे? मैं तो ये वाला पीऊंगा। लेकिन दुनिया के लाखों लोगों के पास सिर्फ यही एक ऑप्शन है। इसीलिए मार्क रोबर और मैंने शुरू किया टीम वाटर। हमने 2 करोड़ ट्रीज प्लांट किए हैं 3 ट्रीज के द्वारा, और फिर टीम सीज में हमने $3 करोड़ की मदद से 13,500 टन कचरा निकाला समंदर से। अब हम वापस आए हैं टीम वाटर के ताकि साथ। हम पूरी दुनिया में 20 लाख लोगों को साफ पानी दे सकें। सिर्फ $1 डोनेट करके आप किसी एक व्यक्ति को पूरे 1 साल के लिए साफ पानी दे सकते हैं। और हम अगस्त में $4 करोड़ रेज करना चाहते हैं ताकि 20 लाख लोगों को दशकों तक साफ पानी मिल सके। तो जाइए teamwater.org पर सिर्फ $1 में किसी की जिंदगी बदलने के लिए।